हेलो गाइस, जैन सभी को एंड कैसे हो आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। एंड इससे पहले वीडियो में आपने देखा कुछ आयुर्वेदिक सिरप हमने जो कवर किए थे। आप हम बात करेंगे एलोपैथिक सिरप। Let's go. फर्स्ट है आपका ग्रिलेंटस बीएम टर्बोटालिन सल्फेट एंड प्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप, कफ एंड कोल्ड सिरप है ये। मैकबेरी पीडी नेक्स्ट आपका यह है, चाइल्ड के लिए है। एंड नेक्स्ट है आपका मैकबेरी स्किन डेक्समेथोर्फेन हाइड्रोप्रोमाइड एम्ब्रोक्सल एंड फिनाइलफेरामीन। नेक्स्ट है आपका मैकबेरी एलएस, यह एक्सपेक्टोरेंट कफ रिलीफ ब्रोंकोडाइलेटर म्यूकोलाइटिस। एंड नेक्स्ट है आपका मैकबेरी एक्सटी, यह एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड डोर्फामीन एंड मेंथोल। एंड नेक्स्ट है आपका ग्रिलिंटस डीएक्स डेक्समेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफेरेनामिन मैलेट सिरप। नेक्स्ट आपका अलारसेट गोल्ड फिनाइलफेरामीन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेरेनामिन मैलेट। एंड नेक्स्ट आपका अलारसेट एम मोन्टलोकास्ट सोडियम विद लियोसिट्राजीन डाईहाइड्रोक्लोराइड सिरप। एंड नेक्स्ट अस्ताकाइंड डीएक्स, एंड ये शुगर फ्री है ये भी। एंड अस्ताकाइंड नेक्स्ट आपका यह लाइफ मैनकाइंड इसको मैन्युफैक्चर करती है। नेक्स्ट है आपका चेरिकोफ सिरप डेक्समेथोर्फोन फिनाइलफेरामीन एंड क्लोरोफेरेनामिन के साथ में। नेक्स्ट आपका अस्तालिन सल्बुटामोल सल्फेट, एंड जिसको सिप्ला इसको कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। नेक्स्ट आपका प्रो जेडेक्स, ये टर्बोटालिन सल्फेट ब्रोमैक्सिन क्लोरफेरेनामिन एंड मेंथोल के साथ में। एंड नेक्स्ट है आपका प्रो जेडेक्स। एंड नेक्स्ट आपका है डिलो बीएम एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड क्लोरफेरेनामिन एंड टर्बोटालिन सल्फेट। नेक्स्ट आपका डिलो डीएक्स। एंड लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। Thank you.